आप लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते ही कोई अपनी पत्नी से इतना ज्यादा डरता होगा। यह आदमी अपनी पत्नी से इतना डरता है कि इसकी पत्नी इससे जिस काम की कहती है यह उसे तुरंत कर देता है। तो आज इससे इसकी पत्नी कहती है कि क्या मैं खूबसूरत लग रही हूं, तो यह कहता है कि तुम खूबसूरत तो लग रही हो, बस एक कमी है। तो इसकी पत्नी कहती है कि क्या कमी है? तो यह कहता है 1 मिनट रुको, मैं इस कमी को पूरा कर दूंगा। तो ये अपनी पत्नी के बालों में लगाने के लिए एक फूल बनवाता है और पत्नी के लिए ले जाता है, जिससे इसकी पत्नी बहुत खूबसूरत लगने लग जाती है।